कुत्ता वर्सेस शेर। मैं हूँ कुत्ता और मैं हूँ शेर। तो जो कुत्ते को पसंद करते हो वो लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो करो, और जो शेर को पसंद करते हो वो भी लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो करो। तो चलो देखते हैं कौन जीतता है। लेट्स स्टार्ट। मैं एक पालतू जानवर हूँ और मैं एक जंगली जानवर हूँ। मुझे जंगल में रहना पसंद है और मुझे बस्ती में रहना पसंद है। मैं किसी के सामने नहीं झुकता बल्कि सबको अपने सामने झुका के रखता हूँ, लेकिन मैं रोटी और बोटी के लिए गुलाम बन जाता हूँ। मैं तो जंगल का राजा हूँ और तू एक गुलाम है। मैं सभी जानवरों में सबसे वफादार हूँ और मैं सभी जानवरों में सबसे दमदार हूँ। वैसे आपके नजर में विनर कौन है, हमें कमेंट करके बताइए।